हम लोग पहुंच चुके हैं वाटरफॉल्स। आप लोग देखिए, ऊपर देखिए पहाड़ों से पानी कैसे आ रहा है, कितना अच्छा लग रहा है देखने के लिए। ये देखिए कितना वाइट पानी आ रहा है, कितना बहुत साफ़ पानी है यहाँ पे। वाटरफॉल्स का जो आता है बहुत ठंडा पानी भी होता है, मैंने चेक किया अभी। आप सबको आगे भी दिखाते हैं इससे। ये देखिए छोटा सा बाबू बैठा हुआ, कैसा लग रहा है आप सबको बताइएगा। ये यहाँ बैठा हुआ, ये कला दिखा दिया कितना अच्छा लग रहा है देखने के लिए। हमको रास्ता दिखा रहा है। आप लोग वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कमेंट कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।